और ये आज हम आपको ओपन करके दिखाते हैं। हमने अमेज़ोन से हेयर ड्रायर मंगवाया है। ये ब्राउन कलर का बॉक्स है। इसके ये अभी इसको खोल रहे हैं हम। अमेज़ोन बहुत ही अच्छी वेबसाइट है जिस पे हमेशा डिस्काउंट मिलता है। तो हमने ये chaoba कंपनी का मंगाया है। ये इसकी पैकिंग बहुत ही नाइस है। तो ये हमने अब देख लिया है। ये डब्बा इसके अंदर है, ये बिल है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं 2000 वॉट्स का है ये। पैकिंग बहुत ही शानदार है। ये इसके अंदर से ड्रायर निकलेगा अभी। ये वायर है, इसके साथ में एक हमें 2 पार्ट्स मिले हैं। इसको हम आगे फिट करके जो है अपने बालों को जैसे मन चाहे शेप दे सकते हैं। तो ये ड्रायर जो है आपके सामने आ गया है। बहुत ही अच्छा कलर है, काले रंग का है। और ये पीछे इसकी फिनिशिंग है की हुई है जाली की जैसी। ये इसका फ्रंट लुक है। अभी हमें इसे प्लग नहीं किया है, तो हमें अब इसे चलाकर एक बारी देखना चाहिए। इसे ऑन करेंगे हम। तो ये ऑन हो चुका है। अंदर से हवा आ रही है काफ़ी फास्ट।